तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं जो माबूद बरहक है और जिसके कब्ज़े में हम सब की जान। नज़ला खांसी हो या बुखार, अब हमारा चलेगा सिर्फ एक ही रूहानी वार, रूहानी कहवा। इंशाअल्लाह हम करेंगे अपने तमाम ही नज़ला खांसी, यानी कि सर्दियों का मौसम आ रहा है, तो इस मौसम में ये बीमारियां आम तौर पे हर इंसान को हो ही जाती हैं। तो इंशाअल्लाह रूहानी कहवा इस्तेमाल करें। मेरे रब्ब ताला से मुझे उम्मीद है कि इसके ज़रिए इंशाअल्लाह आपको ज़रूर बज़रूर शिफा हासिल हो जाएगी। तो रूहानी कहवा कैसे बनाया जाए, आइए जानते हैं। तो बगैर टाइम ज़ाया करे काम की बात पर आता हूँ। तो सबसे पहले चीज़ हमें करनी यह है कि हमें 2 कप पानी ले लेना है एक पतीली के अंदर, और उस 2 कप पानी के अंदर हमने डालनी है 1 अदद दालचीनी। 1 अदद दालचीनी डालने के बाद हमने उसमें शामिल करने हैं 3 अदद अदरक के छोटे छोटे पीसेस। 3 अदरक के छोटे छोटे पीसेस डालने के बाद आपने उसके अंदर शामिल करनी है 3 अदद लौंगे। 3 अदद लौंगे शामिल करने के बाद आपने उसमें शामिल करनी है 3 अदद इलायची, और 3 अदद इलायची शामिल करने के बाद आपने उसमें डालने हैं 1 चुटकी पत्ती, और 1 चुटकी पत्ती के बाद आपने उसमें शामिल करनी है 1 चुटकी कलौंजी। 1 चुटकी कलौंजी शामिल करने के बाद हस्बे जायका गुड़ भी शामिल करेंगे ताकि उसका जायका मुनासिब हो जाए। और फिर उस 2 कप पानी को इतना पकाया जाएगा कि उसमें 1 कप पानी रह जाए, यानी कि इतना उसको पकाया जाएगा कि उसमें 2 कप पानी से खोल कर 1 कप पानी रह जाए। फिर उसको निकाल के पीना शुरू करेंगे। पीने का तरीका ये होगा कि उसको चुस्की लेके पिया जाएगा। गरम गरम उसको चुस्की जब लेके पी रहे होंगे तो हर चुस्की के ऊपर, हर सिप के ऊपर हम पढ़ेंगे ये आयत, वइज़ा मरिस्तु फहुव यशफीन। ये आयत हर सिर पे, हर चुस्की पे पढ़ी जाएगी। तो इसके साथ साथ जब इसका इख्तिताम हो जाएगा, यानी कि आपका कहवा ख़त्म होने लगेगा, तो ख़त्म होने के साथ ही हम फ़ौरन पढ़ेंगे सूरह फातिहा और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करेंगे कि उसने हमें इस बीमारी से महफूज फरमाया। तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल किसी भी तरह का, किसी भी किस्म का कोई भी नज़ला खांसी हो या बुखार, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला के इज़्न से और अल्लाह ताला की बाबरकत इस कलामी आयत की तौफ़ील से आपको शिफा फ़ौरन हो जाएगी। अगर आप किसी भी किस्म का इस्तिखारा मालूम करना चाहते हैं तो हमारे रूहानी चैनल के ऑफिशियल व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता करके आप एक दिन में उसका इस्तिखारा मालूम भी कर सकते हैं, और साथ साथ कोई भी सवाल हो तो उसका जवाब भी ले सकते हैं। और इसके अलावा हमने नया चैनल बनाया है रूहानी सफ़र एंड ब्लॉग के नाम से। उसमें तमाम ही हर किस्म के हम ब्लॉग्स भी करवाएंगे, यहाँ तक कि हर तरह की आपको ज़ियारत से मुशर्रफ भी करेंगे, और भी बहुत सारी चीज़ें करने वाले हैं। क्योंकि दुनिया के अंदर बहुत सारे काम होते हैं जो इंसान को दुनिया और आखिरत को संभालते हुए करने पड़ते हैं, तो हम सब करने वाले हैं। तो दुआओं में मुझे और मेरी पूरी टीम को याद रखिएगा। आपका रूहानी भाई मोहम्मद फ़ाइज़ शेख मुस्तफ़ी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।